भाइयों देखो, आपके लिए अब ये वीडियो बना रहा हूँ। पहले ऑलरेडी देखा चुका है ये भाई मुझे। अब आपके लिए स्पेशल ये वीडियो बनाई जा रही है ताकि आप लोग भी देख लो। इस भाई ने मेरी तो आंखें खोल दी आज। आप भी देखो, ये देखो, ये चूसने वाला आम है जो कि बाहर से बहुत ही अच्छा लग रहा है। ठीक है, अभी आप अंदर से देखो कि हम एक्चुअल में आम के साथ साथ और क्या चूस रहे हैं। ये देखो, ये देखो, ओ माय गॉड, सीरियसली देख करके भी एकदम अटपटा लग रहा है। ये चीज़ें हमारे घर में जो जनरेशन है या जो बच्चे हैं वो भी एकदम से मुंह में लगा करके आम को चूसने लगते हैं। इवन फ्रिज में भी रखते हैं। उसके बाद में ये फ्रिज में से ही निकाला है हमने आम, और मार्केट में से ये बोल रहे हैं कि मतलब आज ही इन्होंने ख़रीदा है। ये वही आम है जो 20-30-40 रुपए किलो मार्केट में मिल जाते हैं, सस्ते आम। तो सीरियसली देखो आप, और देखो, आपको देख करके एकदम से उल्टियाँ आने लगेंगी। ये देखो, ये देखो, इन भाइयों ने ऑलरेडी एक आम मुझे पहले दिखा दिया है, तब तो मैंने ये वीडियो नहीं बनाई। दूसरा आम कटवाया है ताकि वीडियो, ये वाला आम देखो। तो भाइयों, इस वीडियो को अब फैला दो ताकि कोई भी आम को चूसने से पहले उसे काट के देख ले, तब वो खाए। जय हिंद।